الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جب مبعوث ہوتے ہیں تو ایک خصوصیت نبی کی یہ ہوتی ہے کہ اسے معجزات عطا کیے جاتے ہیں. معجزہ اپنے نام سے ہی ظاہر ہے, ایسا کام جو عقل انسانی کو عاجز کرتا ہے, جو کسی طرح سے عقل کی گرفت میں نہ آئے. نبی کا معجزہ کیا ہوتا ہے؟ وہ اللہ کا فعل ہوتا ہے اور نبی کے ہاتھ پر صادر ہوتا ہے. معجزہ فعل اللہ کا ہوتا ہے, کام اللہ جل شانہ کا ہوتا ہے, اس کا اظہار اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ہوتا ہے. اور کیوں ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی کی صداقت کو ثابت کرنے کے لیے اس کا اظہار ہوتا ہے. کسی شخص کی ذاتی بڑائی کے لیے نہیں, کسی فرد کو منوانے کے لیے نہیں, بلکہ نبوت اور نبی کی صداقت کی دلیل ہوتا ہے, اور خود نبی جو اللہ کی طرف سے مبعوث ہوتا ہے وہ عظمت الہی کو اور ذات باری کو پاتا ہے. تو معجزہ کا اظہار اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی کی صداقت ثابت ہوتا ہے, اور جو کام عقل کی رسائی سے باہر ہے ایسا کام, جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے واقعہ معراج شریف کا ذکر کیا تو پہلے بہت زیادہ انکار ہو رہا تھا مکہ مکرمہ میں, اور پہلے بہت زیادہ اعتراضات ہو رہے تھے, لوگوں کو ایک اللہ کے ماننے سے انکار تھا, انہوں نے ہر کام کے لیے ایک الہ بنا رکھا تھا. وہ کہتے تھے کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی ہستی ایسی ہو جو سب کام کرتی ہے, پھر وہ نظر بھی نہیں آتی, ہم دیکھ بھی نہیں سکتے, کیسے مان لیں, ہمارے آبا و اجداد اس طرح سے نہیں مان رہے تھے, اب اگر ہم مان لیں تو اس کا مطلب ہے وہ سارے جھوٹے تھے. اب تک جس دین پہ ہم چلتے رہے وہ سارا غلط تھا. تو میں اقرار نبوت لوگوں کے لیے محال ہو رہا تھا اہل مکہ کے لیے. اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا, اللہ کریم مجھے راتوں رات بیت المقدس لے گئے, وہاں تمام انبیاء کی ارواح کو جمع فرمایا, سب کو میں نے دو رکعت نماز پڑھائی, پھر اللہ کریم مجھے آسمانوں سے اوپر لے گئے, جہاں تک رب نے چاہا میں نے جنت و دوزخ کا مشاہدہ کیا, معائنہ کیا, دیکھا. تو یہ بات اتنا بڑا دھماکہ ثابت ہوئی کہ منکرین سارے کے سارے ہڑبڑا اور پھر ان کا دیکھو ہم نبی ماننے سے انکار کر رہے ہیں, یہ کیسی عجیب بات کرتے ہیں کہ بڑی اچھی سواری ہو اور بڑے اچھے اونٹ ہوں اور یہاں سے ان پر بیٹھے مکہ مکرمہ سے تو بیت المقدس سے جا کر آتے 3 مہینے لگ جاتے, اگر سارا راستہ بھگاتے نہیں تو بھی. یہ کہتے ہیں میں رات کو گیا بھی اور پھر آسمانوں پر بھی گیا, عرش پر بھی گیا, جنت دوزخ بھی دیکھی اور واپس بھی آ گئے. بیت ہمیں عرش آسمانوں کا نہیں پتا,
बैतुल मुकद्दस तो हमारा देखा हुआ है, वहां तक आना जाना कौन सा आसान। हत्ता के लोग मक्के मुकर्रमा में बैतुल्ला शरीफ के गिर्द चटाने थी और लोग वहां बैठा करते थे, मताफ के इर्द गिर्द पहाड़ी चटाने थी, क्योंकि चारों तरफ पहाड़ हैं जो आपने जिन्हें अल्लाह ने दिखाया सबने देखे हैं, तो ये आगे तक थे। बैतुल्ला के गिर्द एक वादी सी थी, नाला सा, सारे पानी इकट्ठे होकर एक तरफ चले जाते थे, चार पांच पहाड़ पर वादियां इकट्ठी होती हैं। तो वो बड़े हैरान होकर जी देखो नई नई बात सुनो, अब पहले तो ये बात करते थे कि आसमानों से वही आती है, वो तो हमारी समझ से बाहर बात थी, ये एक नई बात सुनो, बैतुल मुकद्दस तो हमने भी देखा हुआ, हमारा भी आना जाना रहता है, तो इतनी लंबी मुसाफत है। तो भागे भागे सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के घर पहुंचे और उन्होंने कहा भी लो भी और बात सुन लो, तुम नबूवत का इकरार किए फिरते और आज तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमा दी, अब बताओ। उन्होंने फरमाया कि ये जो कुछ तुम कह रहे हो बैतुल मुकद्दस तक आना जाना, ये तो छोटी सी बात है, मैं तो इस बात पर कायल हूं कि अल्लाह की तरफ से उन पर वही आती है, ये बहुत बड़ी बात है, उसके मुकाबले में बैतुल मुकद्दस आना जाना ये छोटी सी बात है। और दूसरी बात यह है कि अगर हुजूर ने ये फरमाया है तो फिर ये सच है, अगर नबी करीम सल्लम ने ऐसा ही फरमाया जैसा तुम कह रहे हो तो आपने जो फरमाया वो सच है। तो परेशान होकर आए, अब उन्होंने उनसे और तो कुछ न बना, उन्होंने कहा अच्छा आप बैतुल मुकद्दस बजाय तो तशरीफ ले नहीं गए आज तक, तो जो गए हैं लोग और वहां ज्यारतें की हैं और रहे हैं उनको तो एक एक निशानी याद है, आप हमें बताएं कि मस्जिद के दरवाजे कितने हैं, उनमें खिड़कियां कितनी हैं, मेहराब किस जगह है, अंदर जो हाल है उसमें क्या क्या चीजें हैं। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बैतुल मुकद्दस की खिड़कियां दरवाजे तो नहीं गिने थे, हुज़ूर तो बुराक पर तशरीफ ले गए, अम्बिया अलैहिस्सलाम जमा थे, आपने दुगाना पढ़ाया और जहां रब ने चाह आगे तशरीफ ले गए। तो सीरत में हदीस शरीफ में मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाह करीम ने पूरी बैतुल मुकद्दस मेरे सामने कर। अब वो पूछते जाते थे और मैं देख देख कर बताता जाता था कि इतनी खिड़कियां हैं, फलां जगह दरवाजा है, अंदर हाल में ये है वो है, जो जो चीज उन्होंने पूछी सब हुजूर ने बता दी। मेराज शरीफ खुद एक बड़ा मौजदा था, लेकिन जहां तक उनकी रसाई थी जो बात उसमें आई ये भी एक मौजदा था, बहुत बड़ा मौजदा था। आखिर थक कर उन्होंने कहा अच्छा ये बताइए कि हमारा जो काफिला उस समय गया हुआ था वो कहाँ है, अगर आप आए गए तो रास्ते में देखा तो होगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मक्का से तीन दिन की मुसाफत पर है और वहां उनका एक ऊंट गुम हो गया है, तो पड़ाव डालकर उसे तलाश कर रहे हैं और इंशाल्लाह उन्हें मिल जाएगा और वो तीन दिन की मुसाफत पर पहुंच जाएंगे। तो वो वाकया भी अल्हम्दुलिल्लाह सच साबित हुआ, तीन दिन बाद काफिला भी पहुंच गया और उन्होंने कहा हमें एक दिन वहां ताखीर हुई है, हमारा ऊंट गुम गया था। अब ये सारा मामला अव्वल व आखिर मौजज़ा है, मानना जिनके नसीब में था उन्होंने माना, हदायत जिनके नसीब में नहीं थी उन्होंने ना माना, लेकिन मौजज़े के इजहार का मकसद क्या था, नबी अलैहिस्सलाम की सदाकत। फिर थककर उन्होंने कहा कि भाई ये जमीन पर जो चीजें होती हैं इस तरह जो वाकयात होते हैं ये तो एक जादू का असर होता है, हो सकता है आपको कोई ऐसा मंत्र याद हो या कोई ऐसी बात याद हो
आसमानों पर जादू का असर नहीं हो। तो कोई आसमानी निशानी आप बताएं तो हम मानेंगे कि वाकई अल्लाह का रसूल। क्या आसमानी निशानी बताई जाए? आप चांद को दो हिस्सों में तकसीम करें, नबी अलैहिस्सलाम ने उंगली मुबारक से इशारा फरमाया और चांद ऐसा शक हुआ कि जो पहाड़ी बैतुल्लाह के सामने है जिस पर चांद नजर आ रहा था, एक टुकड़ा पहाड़ी की इस तरफ था और दूसरा इस तरफ था। शक्ल कमर की बात कुरान हकीम ने भी बयान फरमाई। तो इस तरह की बातें ये मोजज़ात होते हैं। दौरान हिजरत हुजूर तशरीफ ले जा रहे थे मदीने मुनव्वरा को, प्यास की खाने की जरूरत महसूस हुई तो एक बदवी का झोंपड़ा सा था, वहां रुके, पूछा कुछ खाने को मिलेगा। उसने कहा कि कुछ भी नहीं है मेरे पास, तो एक बकरी है वो भी इस वक्त शीरदार नहीं है, वो भी सूखी है, अगर वो शीरदार होती तो मैं उसका दूध आपकी खिदमत में पेश करता मेहमान समझकर। वो तो नहीं जानता था कौन हस्ती है और कहाँ तशरीफ ले जा रहे हैं। तो आप सल्लम ने फरमाया कि वो ले आओ, उसी बकरी को ले आओ। पकड़ कर ले आया हुजूर ने, उसकी पुश्त पे हाथ मुबारक फेरा और कहा बर्तन ले आओ। तो आप सल्लम ने दूध निकालना शुरू कर दिया और सब उससे सैराब हो गए। ये भी एक मौजज़ा था। तो मौजज़ात अम्बिया, नबी करीम सल्लम के मौजज़ात तो खैर शुमार नहीं हो सकते। अब गिनते चले जाएं, अबू जाल ने कंकरियों की मुट्ठी भर ली और उसने ये पूछा, आपको अल्लाह ताला आसमानों के उलूम अता करता है और आप बैतुल मुकद्दस की बातें करते हैं, तो आप ये बता दें मेरी मुट्ठी में क्या है। तो आप सल्लम ने फरमाया, मैं क्यों बताऊं तुम्हारी मुट्ठी में क्या, जो कुछ तुम्हारी मुट्ठी में वो क्यों ना बताए, मैं कौन हूँ। तो कंकरियों ने पूरा कलमा तैयबा पढ़ा, ला इलाह गुफ्त इल्लल्लाह गुफ्त जौहरे आमद रसूलुल्लाह। कंकरियां बोल रही, उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अब यहां अकल काम नहीं करती। इंसान के जितने वसायल हैं और जितनी चीजें वो अकल से ईजाद करता है और जितनी बातें अकलन मुमकिन है या जो जराए वसायल होते हैं, वो यहां काम नहीं करते। इसलिए इसे मौजज़ा कहते हैं कि अकल को आजिज कर देने वाला काम। लेकिन मौजज़ा सादिर होता है नबी की हक्कानियत को साबित करने के लिए और अल्लाह की अजमत को साबित करने के लिए। नबी का मौजज़ा नबी की उम्मतियों में, अहलुल्लाह में, नबी के पैरोकारों में बतौर किरामत मुंतकिल होता है। किरामात और या अल्लाह हम पढ़ते हैं और करामत पर हक है, वली के हाथ पर उसका सुदूर होता है, लेकिन वो फेल अल्लाह का होता है। और वो भी ऐसा फेल होता है कि मौजज़े की तरह अकल को आजिज कर देता है। अकलन ऐसा मुमकिन नहीं होता लेकिन ऐसा हो जाता है क्योंकि अल्लाह करता है। करामत इसलिए नहीं होती कि किसी बंदे की बुजुर्गी साबित करे या उसकी जाति बड़ाई साबित करे। करामत का अजहार भी असबाते दीन के लिए होता है। जहां दीनी जरूरत हो और उस करामत के जहूर से लोगों को हक पर आने की तौफीक मिल रही हो, या लोगों को गुमराह करने वाले जो शयातीन हैं उनका मुंह बंद होता हो, ये दो वजह होती हैं।
कि कुछ लोग जो गुमराही फैला रहे हैं उन्हें लाजवाब होना पड़े, या कुछ लोग जिनकी किस्मत में हिदायत है उसका सबब बन जाए, किसी फर्द किसी तबके किसी जमात की बड़ाई या सब के लिए करामत का इजहार नहीं हो। और वो फेल जो बंदे को दीन से दूर करते हों वो शैतानी फेल होते हैं, उसे इस्तिदराज कहा जाता है, वो करामत नहीं होती। यानी करामत का हतमी नतीजा ये है कि ला दीन कुव्वतें लाजवाब हो जाए, और जिनकी किस्मत में है उनको दीन की तरफ आना नसीब हो। अगर ये नतीजा नहीं है और कोई अजीब बात आपने देख ली तो वो शोभदा हो सकता है। इस्तिदराज कहा जाता है इस्तलाह शरीयत में कि कोई शैतानी तंत्र मंत्र पढ़ता है तो जो शैतान के बस में है कोई अजीब बात उसका इजहार हो गया, और ये सारा कुछ मादी दुनिया में होता है, जो वसायल व असबाब से हो सकता है वो शोभदाबाजी जादू से और या इस्तिदराज से भी हो सकता है। तो बेशतर होता ये है कि लोग खुद भी बेदीन और बदकार होते हैं और कुछ शोबदे याद कर लेते हैं और दूसरों को भी उसकी वजह से गुमराह करते हैं। तो हर अजीब बात करामत नहीं होती। हमारे आज की आयत का एक मसला फिर ये है कि ये शोबदाबाजी बहुत तरक्की कर गई है और हर बंदा इसका असीर है। परसों एक खत था तो या कल था, कल भी था गालिबन, कि जी मेरा रोजगार भी बंधा हुआ है, मेरे बच्चों की शादियां बंधी हुई हैं, मेरी सेहत बंधी हुई है। ये सारे काम अगर जादूगरों ने कर लिए तो जो इस कायनात का खालिक है वो कहां गया, वो क्या कर रहा है? जिसने मखलूक को पैदा किया, जिसने मखलूक को पालने की जिम्मेदारी है जिसकी, हमा मिन दावतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाह रिज़्क़ुहा, जिसने ऐलान कर दिया कि कोई ज़ीरू जो जमीन पर है उसकी रोजी मेरे जिम्मे। अब अगर उसकी रोजी को किसी जादूगर ने बांध दिया और अल्लाह करीम आजिज आ गए तो ये तो ये मानना तो कुफ्र है, ये तो ज्यादती है। कोई एक दाना गले का, कोई एक जरा रोजी का, कोई एक कतरा पानी का, वो तकसीम शुदा है, उसका वक्त मुकर्रर है, उसकी मकदार मुकर्रर है, और वो जिसका है उस तक पहुंचने वाला है, कोई उसे दरमियान में रोक नहीं सकता। तो मुसलमानों पे मुसीबत पड़ के इनकी रोजी जादूगरों ने रोक ली तो काफर तो मजे कर रहे हैं, उनकी क्यों नहीं रोकती? ये किसी के बस में नहीं है, किसकी शादी कब होनी है कहाँ होनी है ये सारी चीजें तयशुदा हैं और हर काम अपने वक्त पे हो जाता है। हर काम जो है अपने वक्त का मोहताज होता है, जब उसका वक्त आता है तो हो जाता है। ये जो आमिल और जादूगर होते हैं, इस जादू और अमलियात का एक बड़ा बुनियादी नुक्ता जो है वो ये है कि जो बंदा भी ज़हनी तौर पर इनसे खौफज़दा हो जाता है और इनकी ताकत को कबूल कर लेता है उस पर असरात मुरतब होते हैं, जो रद्द कर देता है उस पर होते ही। ये जितना चाहे जोर लगा लें, जिस बंदे का अल्लाह पर भरोसा हो, अल्लाह की इताअत करता हो, गुनाहगार भी हो लेकिन इनकी बातों में ना आए और इनको हैसियत न दे और कहे तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, उसका ही कुछ नहीं बिगाड़ सकते, उसकी जो अपनी कुव्वत मुदाफ़त है ज़हनी, और क्योंकि ये सारा अक्लो खरब का तमाशा होता है, निगाहों की धोखाबाजी होती है,
तो अकली तौर पर भी अगर कोई डट जाए तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, चे जाए कि किसी के दिल में नूरे ईमान भी हो, अल्लाह पे भरोसा भी हो, ये ईमान भी हो कि मेरा अल्लाह हर वक्त न सिर्फ मेरे साथ है बल्कि मुझसे मेरे ज्यादा करीब है, मेरी शारख से भी ज्यादा मेरे करीब है। तो ये जो इस तरह के हमारे जहन में खौफ पैदा हो गए हैं, ये सिर्फ अल्लाह करीम की अजमत से दूरी और ईमान की कमजोरी का है इसका सबब। इस उम्र गुजर गई आपकी, हिंदुस्तान के साथ लड़ते लड़ते कोई ऐसा जादूगर तो नहीं मिला जो फतह करा देता, कोई ऐसा जादूगर नहीं है जो अपने लिए रोजी पैदा कर ले, दो दो चार चार रुपए के मोहताज होते हैं, दस दस रुपए के जो जाते हैं वो देते हैं तो उनके पास पैसा होता है, लोग न दें तो वो अपने जादू से पैसा क्यों नहीं पैदा करते। लेकिन अब इन अमलों और जादूगरों के पास इतने लोग जाते हैं और इतना पैसा देते हैं कि हैरत होती है कि जब ये हफ्तावार मैगजीन अखबारों के आते हैं तो आधा या आधे से भी ज्यादा मैगजीन जादूगरों के इश्तहारों से भरा हुआ होता है। लोग उन्हें पैसे देते हैं, एक सफा जो है गालिबन वो हफ्तावार मैगजीन का भी एक सफा कम से कम 1 लाख रुपए का इश्तहार होता होगा, तो अगर वो लाख लाख रुपए के इश्तहार हर हफ्ते या हर महीने छपाते हैं उसका मतलब है वो बेशुमार कमाते हैं। और मजे की बात यह है कि अपनी रोजी पैदा नहीं कर सकते, इन जाने वालों से कह दो कि एक महीना जाना छोड़ दें, उन्हें पैसे देना छोड़ दें तो देखें वो कहां से अपने जादू से पैसा कमाएं। और फिर जिनको अल्लाह के जिक्र की तौफीक है, जो लोग सिलसिले में हैं, अल्लाह की हिफाजत नसीब होती है, मशाइख की तवज्जो नसीब होती है, लेकिन अगर बंदा अपना ईमान कायम न रख सके तो फिर सब कुछ बेकार हो जाए। या जो लजीन आमनुदलू फिसल में काफा, सारे के सारे इस्लाम के अंदर रहो फिर कोई डर नहीं, और सर किले के अंदर है और धड़ बाहर है, एक टांग दरवाजे के अंदर है बाकी बाहर खड़े हो, एक बाजू अंदर है और बाकी बाहर खड़े हैं, तो फिर उसे तो चोटें लगेंगी, पत्थर पड़ेंगे, बारिश पड़ेगी, जो कुछ भी है यार। हिफाजत का जिम्मा तो है कि सारे के सारे इस्लाम के अंदर आ जाओ, और इस्लाम ईमान और अमल दो चीजों का नाम है। ईमान का बहुत सा इन्हिसार अमल पर है, ईमान नसीब हो जाए तो फिर अमल है जो उसे तरक्की देता है, मजबूत करता है और उसे उसमें इजाफा करता चला जाता है, और अगर अमल छोड़ दें तो फिर रफ्ता रफ्ता उसमें कमजोरी आने लग जाती है। तो अल्लाह के बंदों को अल्लाह की अजमत से डरना चाहिए, अल्लाह की नाराजगी से डरना चाहिए, अल्लाह की गिरफ्त से डरना चाहिए। ये जिनों भूतों जादूगरों का डर कोई माने नहीं रखता, और ये कोई कुछ किसी का बिगाड़ नहीं सकते, हर एक को अल्लाह की हिफाजत हासिल होती है। जैसे बीमारी जब आती है अल्लाह करीम पूरे निजाम की हिफाजत पर उसने फरिश्ते मुकर्रर कर रखे, बीमार बंदा तब होता है जब किसी जगह से वो अपनी हिफाजत उठा ले, वहां खराबी कर रहा होता है, और उसका सबब कोई हमारी कोताही होती है। इसी तरह शयातीन या जिन या आमिल भी वहां नुकसान पहुंचा सकते हैं जहां अल्लाह अपनी हिफाजत उठा रहे, और अल्लाह बंदे को नहीं छोड़ता, बंदा अल्लाह को छोड़ बैठता। ये मुमकिन नहीं है कि अल्लाह को पुकारे, अल्लाह की बारगाह में हाजिरी दे, अल्लाह पर अपनी उम्मीद रखे और अल्लाह उसे ना उम्मीद करे, ये मुमकिन नहीं है।
ये बंदे की तरफ से होता है कि वो अपने यकीन मुहकम में दरारें डाल लेता है, इधर उधर हाथ पांव मारने लग जाता है। जब अल्लाह को छोड़कर दूसरी तरफ जाता है तो फिर बाज़ औक़ात हिफाजत इलाहिया बाज़ उमूर से उठ जाती है, जहां से हिफाजत उठ जाती है वहां शयातीन का अमल दखल हो जाता है। तो इन चीजों को जानना इसलिए जरूरी है कि ये रफ्ता रफ्ता ईमान जाया कर देते, यकीन को मुतज़लज़ल कर देते, आमाल तो गए, अकायद भी खतरे में आ जाते हैं। इसलिए बेहतरीन दवा है तलावत करें, फराइज अदा करें, हलाल खाएं, और सबसे आला दवा है कि कोई वक्त चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, बार गाह रिसालत पढ़ाई में हाजिरी लगती रहे। दुनिया का कोई काम हो या आखिरत का, दीन हो या दुनिया, ये जिंदगी हो या वो जिंदगी, सबसे आला वजीफा और तमाम तकलीफों की दवा है दुरूद शरीफ। चलते फिरते उठते बैठते आते जाते, इबादत नमाज के अवकात पे नमाज है, तलावत करते हैं और तस्बीहात भी पढ़ते जरूर पढ़े, लेकिन वक्त को खाली न जाने दे। हर दुरूद हाजिरी लगवाता है बारगाह रिसालत सुनाई में, पेश किया जाता है बारगाह रिसालत सुनाई में, और बंदे और उसके वालिद का नाम लेकर बताया फलां इब्ने फलां की तरफ से ये तोहफा। तो अगर कोई मुसलसल पढ़ता ही रहे तो अल्लाह के फरिश्ते एक किस्म ऐसी है जिनका काम ही सिर्फ ये है कि जहां कोई दुरूद शरीफ पढ़े वो लेकर बारगाह रसालत में पेश कर दें, काम ही उनका ये। वो कासद चलते रहें, हाजिरी लगती रहे तो जादूगर क्या बिगाड़ेंगे और आमिल के पास जाने की क्या जरूरत है। वुजू फर्ज है नमाज वास्ते, वुजू खुद फर्ज नहीं, वुजू बजाय खुद फर्ज नहीं है, वुजू नमाज के वास्ते से फर्ज है और नमाज के लिए वुजू फर्ज है, नमाज के अलावा तहारत काफी है। अगर कोई जरूरत हवाई की जरूरियत के लिए जाता है तो वो पानी से तहारत कर ले वो काफी, हर वक्त बावजूद रहना न किसी के बस की बात है और न अल्लाह ने कोई ऐसी तकलीफ दी है। जब मस्जिद कबा के लोगों की बात हुई और आयत करीमा उन्हीं के बारे नाजिल हुई कि वल्लाह युहिब्बुल मुततहिरीन, अल्लाह पाकीज़ा लोगों को पसंद फरमाता है, तो नबी करीम सल्लम ने उम्मत की तालीम के लिए उन पर सवाल किया कि भाई अल्लाह ने आपकी तारीफ की है आप लोगों की और आपके पसंद करने की, और फरमाया ये लोग मुतताहरीन हैं, तो कौन सा अमल करते हो कि अल्लाह को आपकी बात पसंद है। तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह, हम कभी भी जब हवाई जो जरूरिया के लिए जाते हैं तो पानी से तहारत करते हैं, लिहाजा तहारत काफी है। किसी भी जबानी वजीफे या जबानी कुरान करीम पढ़ने के लिए भी कोई वुजू शर्त नहीं है। बावजू होना बजाय खुद एक इबादत है, कोई शख्स जितनी देर बावजू रहता है वो बजाय खुद एक इबादत है, लेकिन फर्ज सिर्फ नमाज, जब नमाज फर्ज का वक्त आता है नमाज फर्ज होती है, नमाज के लिए वुजू फर्ज हो जाता है, कपड़ों का पाक होना भी फर्ज हो जाता है, किबले की तलाश भी फर्ज हो जाती है, लेकिन ये सारी चीजें बिलवास्ता फर्ज हैं, जब नमाज फर्ज होती है वुजू फर्ज हो जाता है, उसके अलावा वुजू फर्ज होती है। और हाँ ये जरूर है कि कम अज कम तहारत जरूर की जाए, पानी से तहारत न की जाए, आप कागज से करते हैं मिट्टी के ढीले से करते हैं तो उसमें एहतमाल होता है कि नजासत का कोई जर्रा कहीं लगा रह जाए या कोई जगह नापाक रह जाए, तो पानी से तहारत कर ली जाए तो उसमें नापाकी का एहतमाल नहीं रहता, तो आदमी ताहिर हो जाता है। अल्लाह करीम तौफीक दे, हिम्मत दे, गुनाहों की मगफरत फरमाए, माफी अता फरमाए और जिक्र अज़कार को शर्फ़ कबूलियत से नवाजे।
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.